निषिद्ध कप सिरप मामला रे गिरफ पुणी थे होती बंधा होती कुलमणि मिश्र और ये कप सिरप रे नाइट्रेन टैबलेट मिसाउवा नहीं अभियोग रही 2020 कटकू निषिद्ध कप सिरप एस्कफ धरा पड़ा घटन हईचई सृष्टि एवं ये जो चर्चित चेहरा जे कुलमणि मिश्र पुणी थे गिरफ करा सीडीए रे मामू घरे रही पुणी से कप सिरप कारोबार करथिबा बेले तांको केन्द्रांचल अबकारी गुइंदा विभाग गिरफ करिछि। चढ़ौरे केन्द्रांचल अबकारी गुइंदा विभाग रे इंस्पेक्टर धीरेन कुमार बेहेरा, अवनी कुमार महापात्र, एसआई दिव्यज्योति सत्यप्रकाश, विभूति प्रधान एवं एसआई किशोर चंद्र राउत, थबीर कुमार पटनायक प्रमुख थिले। 2020 अक्टोबर 31 भोर समय नराजरू सीडी आड़कू कुलमणि बाइक रे कप सिरप आणुथिबा बेले मरकतनगर थाना रे पुलिस हाथ से धरा पड़ते निकटू 65 बटल कप सिरप जबत होता। नाइट्रेन टैबलेट 50 जबत होता। चौद्वार तल बजार चिकित्सा नामक एक दुकान रे मालिक दिलीप कुमार साहू को भी पुलिस से समय गिरफ करथिला। दिलीप पायखाना निकटू 26 पेटी एक कप सिरप मिलता। उभय निकटू 4 लाख टंकार कप सिरप पुलिस जबत करथिला। एबे से निषिद्ध कप सिरप कारोबार मामला रे द्वितीय थर कुलमणि मिश्र बंधा होचंती। केन्द्रांचल अबकारी गुइंदा विभाग पक्षरु चढ़ऊ एबे जारी रही। विभिन्न स्थान रे चढ़ऊ करने सहित केमती कप सिरप कारोबार चली यार चेर केते बाट लंबी किए किए जोगाउछंती को जगह को ये कप सिरप गुड़िक जोगाण होची ताकु नेकी खोलताड़ आरंभ होईची बड़ मुंड व्यथार कारण जे एई व्यक्ति जनक पूर्व कप सिरप कारोबार रे संश्लिष्ट थिले तांको पूर्व गिरफ करा जायतिला 2020 एवं पुणी थरे एई निषिद्ध कप सिरप कारोबार रे द्वितीय थर बंधा होचंती कुलमणि मिश्र। सेबडे एसटीएफ पक्षरु किट रोड रे अतर्कित भाव चढ़ऊ करा जाउची। छोट बड़ विभिन्न दुकान रे चढ़ऊ करा जाउची। को जगह रे किभली सामग्री रही ताको फैक्ट चेकिंग करा जाउची। एसटीएफ पक्षरु आज बड़ धरणर रेड आमे देखा पाउछु। छोट बड़ दुकान गुड़ी करे ड्रग्स कारोबार को लेकिन सचेतनमूलक अभियान भी हाथ को निया जाउची। निशा द्रव्य बिक्री अभियोग रे चढ़ऊ करिछि स्वतंत्र टीम। शिक्षानुष्ठान पाखरे नियमित ड्रग्स ब्राउन सुगार गंजेई भली निशा द्रव्य बिक्री करथबा अभियोग परे एसटीएफ रेड करथबा नै आज देखा मिली। किट रोड समेत किसी स्थान में आज एसटीएफ पक्षरु चढ़ऊ करा जाउची। छोट छोट दुकान में निशा द्रव्य बिक्री अभियोग रे आज एसटीएफ चढ़ऊ करुछि। नियमित ड्रग्स एवं ब्राउन सुगार बिक्री अभियोग रहुछि जाकु नेकी एसटीएफ आज विभिन्न स्थान में तनाघना करुछि। गोटेपटे निषिद्ध कप सिरप कारोबार को लेकिन द्वितीय थर कुलमणि मिश्र बंधा होती। सेपटे एसटीएफ आज विभिन्न स्थान में विभिन्न छोट बड़ दुकान गुड़िक निशा द्रव्य बिक्री अभियोग रे विभिन्न स्थान में चेक करुछि चढ़ऊ करा जाउछि। ड्रग्स कारोबार ब्राउन सुगार ए सबू को लेकिन आज एसटीएफ धरपकड़ आरंभ कर देछि। गोटेपटे कप सिरप जबत होता जो घटन द्वितीय थर मास्टरमाइंड कुलमणि मिश्र को गिरफ करा जाउछि। सिरप नाइट्रेन टैबलेट मिसाउवा नहीं सिरप रे अभियोग थिला जहां नहीं बंधा होती। द्वितीय थर सेपटे आज विभिन्न स्थान में धरपकड़ करा जाउछि। एसटीएफ पक्षरु जोरदार करा जाउछि विभिन्न छोट बड़ दुकान गुड़िक कारण राजधानी रे बेआईन कारोबार चली ताकू चेक करा जाउछि। किट रोड रे एसटीएफ आज चढ़ऊ करथिबा नै देखिबा मिलिछि। नियमित ड्रग्स एवं ब्राउन सुगार बिक्री उपरे रोक लगा जाउछि ताकू केमती बंद करा जाई परिबा एवं को जगह रे को स्थान रे बेआईन कारोबार चली कोठी किछि सेमती कारोबार हेउछि कि जहां निषिद्ध जहां को नै कि एसटीएफ आज धरपकड़ करुछि। किट स्क्वायर रे विभिन्न छोट बड़ दुकान गुड़िक आज चढ़ऊ करा जाउछि। निषिद्ध द्रव्य गुड़िक कारोबार चली कि एवं ये जो चेकअप चली ये जो चढ़ऊ चली या नियमित व्यवधान रे करिवार आवश्यकता रहुछि कारण रेगुलर चेकअप न कले जदि नियमित व्यवधान रेड न होछि ताले विभिन्न स्थान में ये कारोबार बढ़िबार लागिछि एवं जहां को नै कि संभवतः किसी तो अभियोग थिबो एसटीएफ निकट रे जोथि पाई ये दुकान गुड़िक स्कानर को आसीछन्ती एवं विभिन्न स्थान में चढ़ऊ जारी रही। ये चित्र आम देखु आज भुवनेश्वर एसटीएफ बड़ धरणर रेड करुछि। विभिन्न छक गुड़िक विभिन्न दुकान गुड़िक बेआईन कारोबार को लेकिन को जगह निशार कारोबार चली बेआईन कारोबार चली निषिद्ध द्रव्यर बिक्री चली से सब को लेकिन एसटीएफ आज एक्टिव मोड को आछि। एसटीएफ सेपटे कप सिरप को लेकिन पुणी थे बंधा होती द्वितीय थर कुलमणि मिश्र से खबर भी आसुची एवं लगातार विभिन्न स्थान में ये कारोबार चली संबलपुर बरगढ़ बौद्ध बलांगीर समेत पश्चिम ओडिशा को किभली कप सिरप जोगाउथिला ताकु नेकी स्कैनर को आसीथिला 2020 रे बंधा भी हेतिला।
किंतु एबे द्वितीय थर बंधा हवा सहित ये कारबार चेर केते बाट लंबी ताकू नहीं खोलताड़ जारी रही बेले आज एसटीएफ विभिन्न स्थान में चढ़ऊ करुच्ची किड स्क्वायर समेत अन्य किसी स्थान में छोट बड़ दुकान गुड़िक रेड को जोरदार करा जायछि एवं फैक्ट चेकिंग करा जाउछि कि को जगार केमती काम चली को जगार किभली कारबार चली जोठी किछि गुटखा मध्य जबत होइतिबा नै देखिबा मिली सेपटे ये केवल गोटे दिनिया रेड ना लगातार रेड रा आवश्यकता रहितिबा नै मध्य अनेक जगार मत प्रकाश पाउछि। गोटेपटे निषिद्ध कफ सिरप कारबार मामलें द्वितीय थर कुलमणि मिश्र बंधा होती नाइट 10 टैबलेट से सिरप मिसाउवा नहीं देखा मिली अंपटे एसटीएफ किभली आज जोरदार चढ़ऊ करुच्ची विभिन्न स्थान में भुवनेश्वर से दृश्य भी आम देखु अधिक आलोचना आम सहित सौभाग्य जोड़ी सौभाग्य को जगह आज एसटीएफ रेड करुच्ची एसटीएफ को सेमती किसी इनपुट मिली कि रेड समय सेमती किसी एसटीएफ को हस्तगत होउछि कि निश्चित भाव देखु जो किट रोड रही ए पाखे जो शिक्षानुष्ठान बहुत गुड़िया रही से आखपाखे निशा द्रव्य कारबार नहीं कि एसटीएफ एवं कमिशनरेट पुलिस बर्तमान एक्शन मोड को आसी अतर्कित चढ़ाऊ कराया एटी किसी सिगारेट डब्बा रही किसी आप देखुं अखा अखा निशा द्रव्य बर्तमान सीज कर दुकान मालिक जे रही से उठा जाऊँगी विशेष करके गंजेई सहित जो गुटखा रोचे गुटखार सहित बीड़ी और सिगारेट पैकेट जो आप देखुं डब्बार रही या भितर से कोडवार्ड हूँ गोगो जो थे कि गंजेई सिगारेट मिलूँ सहित जो डब्बा डब्बा सिगारेट आप देखुं ए खोल रही गोटे प्रकार किंतु भितर जिनिस रही अलग प्रकार तो बर्तमान एसटीएफ गली को गली बुलूची एवं ये जो बेपार कर व्यवसायी पाली बर्तमान पड़े लगी तेरे आम सहित अच्छा एसटीएफ डीएसपी अच्छा सहित कथा सर एक्जाक्टली आप कौन रेड करुँच आज केते लोक उठेले सर आप ऑपरेशन यहाँ नहीं एटा आमर एसटीएफ एसपी निर्देश क्रमे एसटीएफ स्टाफ आउ कमिशनरेट पुलिस स्टाफ बेसिकली आम इनफोसिट ऑफिसर सांगरे गोटे मिलित रेड चली विभिन्न आम गोटे इनपुट मिलता जे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन आसपास रे विभिन्न छोट छोट पान दुकान स्नैक्स दुकान मानकरे विभिन्न प्रकार मादक द्रव्य गुटखा सिगारेट गंजेई सिगारेट इत्यादि बिक्री हो तेणु आम या खबर रखी तेणु आज से गोटे ऑपरेशन मुक्तिर साकार एटा गोटे रेड चली प्रिवेंटिव मेजर एटा भाभी नंतु हाँ निश्चित आम 4-5टा दुकान कलुँ सबू दुकान मानक किसी ना कि मादक द्रव्य मिली आम 2-4 जन को आम धरीचु से आम इनफोसिटी थाना को हैंडओवर करूँ एवं जहाँ आईनगत कार्यानुष्ठान जो मैंने गंजेई बिकुंट आम तो निश्चित भाव आम सचेतन करने सहित सहित वार्निंग दिखाई वर्तमान भी जहाँ किसी आईनगत कार्यानुष्ठान ग्रहण करा सौभाग्य ये बड़ धरण रेड तो चली किंतु ये रेड को लगातार करने आवश्यकता रही दिने अधिक रेड कले यार विशेष किसी फल सामना को आसने जहाँ नहीं अनेक समय अभियोग भी रही किंतु से अभियोग आधार एसटीएफ आज चढ़ऊ करुच्ची विभिन्न स्थान में किभली निशा कारबार चली ड्रग्स कथा कहतु बा निषिद्ध जो निशा गुड़िक रही से कारबार केमती छोट बड़ दुकान चली खोलताड़ आरंभ कर एसटीएफ धन्यवाद सौभाग्य अधिक सूचना।